बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो व्यूअर्स कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो आज हम अपने कंप्यूटर रिलेटेड गैजेट्स की सीरीज़ में आपके लिए सेकंड वीडियो लेके आए हैं हमारी, जिसके अंदर हम रिव्यू करने वाले हैं डेल के ब्रांडेड कीबोर्ड को। इससे पहले हमने माउस को रिव्यू किया था और आज हम ये कीबोर्ड को रिव्यू करने वाले हैं। इंपोर्टेड कीबोर्ड है, ये ब्रांडेड है, सॉलिड क्वालिटी का है, हैवी ड्यूटी है, ऑफिस वर्क के लिए यूज़ होता है, प्रोफेशनल टाइपर्स इसको यूज़ करते हैं। ठीक है, ये जो कीबोर्ड है इसकी क्वालिटी ये है कि ये प्रोफेशनल जो टाइपिस्ट होते हैं वो इसको यूज़ करते हैं। अब वो क्यों यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, क्या रीज़न है, ये सारी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। हमारे प्रोडक्ट को हम एक्सप्लोर करेंगे, देखेंगे इसकी क्वालिटीज़, इसके प्रो एंड कॉन्स और इसकी सारी ए टू जी मीन्स के इसकी चीज़ों को देखेंगे। ठीक है, तो मज़ीद टाइम वेस्ट किए बगैर चलते हैं अपने प्रोडक्ट की तरफ। तो लेट्स गेट स्टार्ट आवर वीडियो। तो मैं आपको पहले कीबोर्ड का कंप्लीट व्यू दिखा दूँ। ये देखें सारे सारे की स्ट्रोक्स देखें आप। ये इसका नम पैड, ठीक है, ये इसका ब्रांड नेम, ये ऊपर इसकी एलईडी बार है, ये देखें ये वाली, ये यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी एलईडी बार है जहाँ पे इसकी फंक्शन कीज़ काम करती हैं वो आती हैं। बैक साइड से भी दिखा दूँ आपको, ये देखें, ये एक प्रोफेशनल टाइपिस्ट के लिए है। ठीक है, टाइपर्स के लिए जो टाइपराइटर पे टाइप करते हैं, कोई भी लाइक के, नॉर्मल नहीं है। ठीक है, नॉर्मल होता है ना यूज़र के लिए, ये उनसे थोड़ा सा हाई एंड है। ठीक है, ये इसकी कीज़ है। तो चलते हैं इसको देखते हैं जी। ये डेल के ब्रांड का है। ठीक है, ये डेल लिखा हुआ है, ब्रांडेड है, इंपोर्टेड है, बाहर से इंपोर्ट हो क्या है। ये इसकी एलईडी स्क्रीन है, इसके ऊपर इसकी फंक्शन कीज़ काम करती हैं, तो यहाँ पे सारा कुछ लिखा होता है। ठीक है, ये ऊपर इसकी फंक्शन कीज़ हैं। ठीक है, ये देखिए डुअल साइडेड ये होता है, मींस के दो विंडो के बटन होते हैं दोनों साइड पे, लेफ़्ट और राइट। इसी तरह कंट्रोल भी लेफ़्ट और राइट होता है, शिफ्ट भी लेफ़्ट और राइट होता है। ठीक है, स्पेस होता है। ये एक काफ़ी कॉम्पैक्ट डिज़ाइन में आता है। ये देखें, ये चीज़, इसकी फिनिशिंग देखें आप, ये देखें बहुत ही अच्छा होता है ये। अब बात करते हैं इसके प्रोफेशनलिज्म की, मैं इसको क्यों प्रोफेशनल रिकमेंड कर रहा हूँ। ठीक है, तो बैक साइड पे इसके आप देखें, ये आपको दो नज़र आते हैं। ठीक है, नॉर्मली ये हर कीबोर्ड के ऊपर होते हैं ये चीज़ ना इसके। ठीक है, इसके बाद ही आपको अंदाज़ा हो गया इसकी क्वालिटी का। ठीक है, ये इसके नीचे लॉक लगे हुए हैं, 1 2 3। ठीक है, लॉक आ गए। अब ये होता क्या है, ये कीबोर्ड पड़ा है, इसके नीचे एक ऐसा ना आपकी हैंड को लाइक के फील देने के लिए ना यहाँ पे ऐसे ना एक फोमिंग की एक शीट आती है कीबोर्ड के साथ, इसके साथ भी आती है, तो वो अभी अवेलेबल नहीं है, नहीं तो मैं आपको दिखाता। तो वो यहाँ पे ना रखते हैं और ऐसे टाइप करते हैं। ठीक है, ये इसके आवाज़ चेक करें आप, मैं अभी क्लिक भी नहीं कर रहा तो कैसी टकाटक आवाज़ आ रही है। मीन्स की काफ़ी अच्छी यार स्ट्रॉन्ग फीलिंग है इसकी, बड़ा मीन्स के प्रीमियम क्वालिटी का है। ठीक है, तो अब दूसरी ये बात मैं आपको बताऊँ, ये इसको ओपन कर लें, ये देखें इसके जो की स्ट्रोक्स है ना वो बिल्कुल फ्लैट नहीं है। ठीक है, वो हल्के से बल्क में आए हैं, ऐसे स्लोप बनी हुई है, ए ऐसे। ठीक है, ए ऐसे थोड़ी सी स्लोप है। तो होता है कि जब कोई भी टाइपिस्ट को टाइप कर रहा होता है ना यहाँ पे रख के, तो एक तो उसके हैंड के नीचे वो चीज़ होती है लाइक के फोम का, वो जो होता है ना रिलैक्सर उसको बोलते हैं। ठीक है, तो वो होता है यहाँ पे ऐसे रखते हैं, उसके ऊपर ऐसे आ जाती है ये देखें, ये देखिए मैं टाइप करता हूँ, सम थिंग इज़ दी ग्रेट इन दी एयर। ये देखें कितना मीन्स के स्मूथली मैंने टाइप किया है एक्यूरेसी के साथ। तो ये इसकी क्वालिटी है, बिल्ट इन क्वालिटी है। ये स्पेशली फोकस्ड उन लोगों के लिए जो प्रोफेशनल टाइपर्स हैं, स्पेशली ये उनके लिए बनाया गया, डिज़ाइन किया गया। बहुत ही अच्छी क्वालिटी का, प्रीमियम क्वालिटी का है। 3 मीटर की वायर के साथ आता है, और ये वायर मीन्स के नॉर्मल नहीं है, ये हैवी ड्यूटी वायर है। ये देखें काफ़ी मोटी है, नज़र आ रहा है आपको। ये इसकी केबल है, USB 2.0 का कनेक्टर है। ठीक है, बैक साइड पे मैं आपको दिखाऊं इसकी, तो ये देखें प्रोफेशनल डेल का है। ठीक है, आपके सामने है, मॉडल नंबर सारा कुछ मेंशन है, बिल्कुल ब्रांड न्यू है। ठीक है, इंपोर्टेड है। तो दिस इज़ ऑल अबाउट आवर टुडेज़ प्रोडक्ट। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी, इसको लाइक करें, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में पूछें, या मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। थैंक यू सो मच व्यूअर्स, स्टे ट्यून्ड।